अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हाई टैग। तो आज जिस बारे में आपको मैं दिखाऊंगा वो होगा इंजन का इंटरनल सिस्टम कल्टस का। कल्टस का इंजन का इंटरनल सिस्टम कैसा होता है, और ये इंजन बिल्कुल हमने निकाल लिया बाहर। तो पूरी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल हाई टैग को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।